क्या आपको भी बार बार छींक आने की समस्या है? तो करें ये घरेलू उपाय। वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। यदि आपको बार बार छींक आने की समस्या है तो अदरक और शहद फायदेमंद होगा। 1 चम्मच अदरक का रस लें, उसमें आधा चम्मच गुड़ मिलाकर दिन में 2 बार खाएं। यह छींक की समस्या से राहत देगा। इसी तरह दूसरा उपाय, 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच शहद और आधा चम्मच दालचीनी पाउडर मिलाकर पिएं। इससे भी बार बार छींक आने की समस्या दूर होगी। तो दोस्तों, कैसी लगी यह जानकारी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।